जंगल के किनारे रहने वाला इंसानी चेहरा वाला बंदर मन्नू अपनी बीमार माँ और छोटे भाइयों के लिए शहर कमाने आया। ऊंची इमारतें, भागती भाड़ियां और भीड़ में वो बस एक तमाशा बनकर रह गया। कोई हंसता, कोई तस्वीर खींचता, पर कोई काम नहीं देता। मजबूरी में उसने सड़क किनारे ढोल बजाकर सिक्के जुटाने शुरू किए। बारिश में भीगते हुए भी उसकी आंखों में माँ की दवा लाने का संकल्प था। लोग गुजरते रहे, पर मन्नू अगले दिन फिर ढोल लेकर खड़ा हो गया, क्योंकि उसके घर अब भी उम्मीद बाकी थी।